हरी भरी हरियाली, विशाल हिमालय पर्वतमाला और प्राचीन पहाड़ी नदियों के लुभावने दृश्यों के साथ पहलगाम एक अद्भुत दृश्य है। लिद्दर नदी के किनारे फैला यह साहसिक शौकीनों के लिए ट्राउट मछली पकड़ने, ट्रैकिंग और मछली पकड़ने का एक लोकप्रिय स्थान है। यह अमरनाथ, अरु घाटी, कोहलोई ग्लेशियर और अन्य कश्मीर पर्यटक स्थानों के लिए लोकप्रिय ट्रैकिंग स्थलों के लिए आधार शिविर के रूप में कार्य करता है।